चलो दोस्तों, आज ये वूफर रिपेयर करेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें वीडियो को। और वीडियो पूरा देखिए दोस्तों, तभी ये समझ आएगा आपकी। तो देखिए दोस्तों, इसको चार्ज लगा के देखते थे, चार्ज नहीं हो रहा। तो इसको खोलते गाइस फटाफट से। तो प्लीज़ दोस्तों, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और कमेंट कर दे, शेयर करें, लाइक करें, क्योंकि लाइक करने से हमारा हौसला बढ़ता है, हम और वीडियो बनाते हैं। तो प्लीज़ दोस्तों, सब्सक्राइब कर दे चैनल को। तो दोस्तों, मैं इसको फटाफट से खोल देता हूँ वूफर को। ये ब्लूटूथ ऊपर है, ये चार्जिंग प्रॉब्लम आ रही है इसके अंदर। तो इसको खोल के देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। प्लीज़ दोस्तों, ऐसे वीडियो आपको मिलते रहेंगे चैनल के ऊपर। और चैनल को सब्सक्राइब कर दे, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें वीडियो को। तो देखिए दोस्तों, मैं इसको फटाफट से खोल देते हैं। तो ये मैंने खोल दिया इसको। दोस्तों, खोल के इसकी पीसीबी बाहर निकालते हैं। पीसीबी में चेक करते हैं एक बार, यानी कि कोई शॉर्ट सर्किट तो नहीं है। तो दोस्तों, इसमें शॉर्ट सर्किट मेरे को नहीं दिख रहा। देखिए दोस्तों, चार्ज मैंने लगा के देखा है तो ये चार्जिंग नहीं लग रहा है। एक कई टाइम लग जाता है हिल के। तो इसका जैक ख़राब है। तो दोस्तों, इसका जैक को उपाड़ते हैं। दोस्तों, मैं सोल्डरिंग मशीन से इस जैक को उपाड़ दूंगा सोल्डरिंग से। तो गर्म को इसके ऊपर रखना है थोड़ी देर। तो देखिए दोस्तों, ऊपर गया है जैक, पुराना जैक हट गया। इसको मैं क्लीन कर लेता हूँ, थोड़ा साफ़ कर लेते हैं। तो दोस्तों, मैं इसको इसे साफ़ कर लेता हूँ फूँक मार के। और ये न्यू जैक लगाएंगे इसमें। देखिए दोस्तों, न्यू जैक मैंने निकाल लिया है। और इसको इसके ऊपर सेट कर देना, अच्छे से सेट करके। देखिए दोस्तों, मैं इसके ऊपर सेट कर देता हूँ। इसके ऊपर मैंने सेट कर दिया है। सेट करके और इसके टाँका मार देंगे दोस्तों पेस्ट लगा के। तब मैंने थोड़ी पेस्ट लगा लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों, सोल्डिंग से इसके टाँका मार देते हैं। तो गाइस, चैनल को सब्सक्राइब कर ले प्लीज़ दोस्तों, हमारी यही रिक्वेस्ट है आपसे। हाथ जोड़ के विनती है दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें वीडियो को। तो दोस्तों, वीडियो पूरा देखते रहिए। और देखिए दोस्तों, जैक को मैंने लगा दिया है। और इसके जो टाँके मारते हैं साइडों में टाँके मार देता हूँ, जो कि ये उखड़े नहीं, अच्छे से टाँके लगा देता हूँ इसके में। देखिए दोस्तों, टाँके मैंने लगा दिया, जैक को लगा दिया मैंने। और ये भी देखिए दोस्तों, लगा के देखते हैं चार्जिंग। तो देखिए दोस्तों, चार्जिंग 32 शो कर गई है और ये चार्जिंग होने लग गया है। तो देखिए दोस्तों, चलो करते हैं इसको फिर से फिट। दोस्तों, सबसे पहले इसकी पीसीबी को देख के लगाना है। इसके बटन किस साइड से हैं और किस तरफ से लगा हुआ है, उसी हिसाब से आपको लगाना है। तो इसको मैं कर देता हूँ इसको फटाफट से फिट। तो गाइस दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर ले और ऐसे वीडियो आपको देखने के लिए मिलते रहेंगे, एक से बढ़ के एक रिपेयरिंग संबंधित। देखिए दोस्तों, इस प्रकार से इसको फिट करेंगे। इसको अच्छे से वायर को ठीक कर लेते हैं निमन से। आगे देखिए वायर आ गया, इसको मैं थोड़ा साइड में कर देते हैं। साइड में करके इसको लगाएंगे। दोस्तों, मैं इसको फटाफट से इसकी कस देते हैं। दोस्तों, ये डोर भी लगा देते हैं इसकी, जो कि इससे पकड़ा जाता है। पकड़ने में थोड़ी आसानी रहती है, तो मैं इसको डोर लगा देते हैं। और चारों स्क्रू में इसके कस देते हैं फटाफट से। तो गाइस दोस्तों, इलेक्ट्रिक के सभी रिपेयरिंग वीडियो आपको मिलते रहेंगे इस चैनल के ऊपर। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और शेयर करें वीडियो को, कमेंट करें, लाइक अवश्य करें दोस्तों, क्योंकि लाइक से हमारा हौसला बढ़ता है और हमारा और भी मन करता है बढ़िया बढ़िया वीडियो बनाने का। तो दोस्तों, इसको मैं फिट कर देता हूँ। देखिए, इस जाली को लगाना है इस प्रकार से। देखिए दोस्तों, मैं इस जाली को लगा देते इसके ऊपर। इसको दबा के अच्छे से फिट कर देना है, खांचों में अच्छे से मिलाना है। तो देखिए, इस जाली को फिट कर दिया और इसके ऊपर ये जो बुफर बैस बनाता है इसको फिट करते हैं दोनों तरफ। इस तरफ भी फिट कर देता हूँ मैं इसको लगा के। तो देखिए दोस्तों, इसको यूँ दबा देना, इसके लॉक आते हैं। तो गाइस देखिए दोस्तों, इसको मैंने फिट कर दिया है। और ये जिसकी स्विच है बटन को भी मैं लगा देता हूँ। और देखिए दोस्तों, इसको चेक करेंगे। तो देखिए दोस्तों, ये ऑन हो गया। और मैं चार्जिंग लगा के दिखाता हूँ आपको। तो देखिए दोस्तों, चार्जिंग भी लग गया है, इंडिकेटर इसका शो हो गया है। तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें वीडियो को प्लीज़ दोस्तों। ऐसे वीडियो आपको मिलते रहेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद दोस्तों।